अब टुन्नी चिड़िया भी भगवान की पूजा करने लगी। वो रोज सुबह उठकर पूजा पाठ करती और उसके बाद अम्मा के साथ घर के कामों में मदद करती थी। वो लकड़ियाँ लाने जाती, अनाज सुखाने में अम्मा की मदद करती और सबसे मज़ेदार खाना बनाना सीखने लगी थी। वाह, खाना बनाना तो बहुत मजेदार है। तू तो बहुत होशियार चिड़िया है। टुन्नी बहुत खुश थी, लेकिन उसे अपने जंगल की याद आ रही थी। मेरा असली घर तो जंगल है, मुझे वहीं वापस लौटना होगा। तू जाना चाहती है ना? हाँ अम्मा, मेरा परिवार, मेरे दोस्त सब जंगल में हैं। जा बेटी, तुझे आशीर्वाद देती हूँ, अपने जंगल को फिर से बसाना। टुन्नी भावुक हो जाती है, लेकिन अपने सफर के लिए तैयार होती है। वो उड़कर जंगल की ओर लौट जाती है।